मैं तो थक गई हूँ। गुड़िया बेटी, आज मुझे कहीं से भी भोजन नहीं मिला। मम्मा देखना, आज मैं आपके लिए भोजन लाऊंगी। जंगल में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, मुझे पता है भोजन कहाँ से मिलेगा। देखते हैं फिर गुड़िया मेरे लिए क्या भोजन लाती है। गुड़िया अपने घर से निकलती है, गुड़िया उड़ती दूर निकल जाती है, लेकिन उसे कहीं पर भी भोजन नजर नहीं आता है। फिर गुड़िया को अपनी सहेली रीना का याद आता है और फिर गुड़िया अपनी सहेली रीना के घर जाती है। रीना सहेली अपने घर के बाहर बैठी हुई थी। गुड़िया, आज तो तुम मेरे घर आकर मुझे सरप्राइज दे दिया अचानक से आकर। रीना सहेली, मैं अपने घर से भोजन लेने निकली थी, मगर कहीं से भी भोजन नहीं मिला। मैं उड़ते उड़ते तुम्हारे घर तक आ पहुंची। गुड़िया और मीना जब साथ जाएंगे तो भोजन मिल ही जाएगा। चलो हम दोनों एक साथ जाती हैं। मीना और गुड़िया दोनों उड़ती हैं। जंगल के पास आ जाने के बाद उनको एक केले का पेड़ मिलता है पुराने कुएं के पास, और वो वहाँ पर उतर जाती हैं। देखो, मैं ना कहती थी, कुछ न कुछ जरूर हमें खाने को मिल जाएगा। अब हम यहाँ से कुछ केले लेकर जल्दी से अपने घर जाते हैं। गुड़िया और रीना जल्दी से एक केले का गुच्छा तोड़ती हैं और घर जाने लगती हैं। फिर रास्ते में उन्हें गोरिका भी मिल जाती है। छोटी चिड़िया, रुको रुको, अरे रुको, मेरी बात तो सुनो। रीना और गुड़िया वहीं पर रुक जाती हैं। जी आंटी, क्या बात है, आपने हमें रोका, आवाज दी? हाँ, वो सामने वाले पेड़ की तरफ तुम्हारा चाचा कालू लकड़ियाँ काट रहा है। जाओ उसे तो बुला कर लाओ। रीना, आ जाओ, हम दोनों साथ जाती हैं। गुड़िया, यहाँ तो कोई नहीं है। वहाँ देखते झाड़ियों के उस तरफ। गुड़िया और रीना वो इधर उधर देखती हैं, पर वहाँ पर कोई भी ना था। दोस्तों, अगर ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी है और इसका दूसरा भाग आगे देखना है तो जल्दी से कमेंट करके बताइएगा और जल्दी से अपलोड हो जाएगा इसका दूसरा भाग।